निक्को सकारे, शिव जोहार, गुड मॉर्निंग सभी दोस्तों को। मेरा लाइव में आने का मकसद यही है कि मैं 750 दादा प्रस्ते यूट्यूब चैनल पे आपको कुछ जानकारी दे सकूं। इसलिए दोस्तों मेरा लाइव में आने का मकसद ये है। और एक बहुत बड़ी जड़ी बूटी आपको दिखाई देता हूँ। ये जड़ी बूटी को आप देख सकते हैं। ये जड़ी का नाम हमारे क्षेत्रीय भाषा में पत्थर चट्टा कहते हैं, पत्थर कट्टा भी कहते हैं। और दोस्तों इसका उपयोग हम बता देते हैं कि अगर बच्चों को खांसी, सर्दी, जुकाम आ जाए अगर, तो ये वनस्पति को आप जड़ खोद सकते हैं। ये देख सकते हैं, मैं पहचान करवाने के लिए आपको दिखाया हूँ। ये ज़मीन में ऐसे, ये देख सकते हैं, ये ज़मीन में ऐसे लिपटा रहता है। ये तने हैं बड़े से, तो इसके तने, पत्ती, जड़ को आप खोद करके अब बढ़िया स्वच्छ पथरा में ये बांट करके आप बच्चे को पिला सकते हैं। 1 घंटे, 3 घंटे, 4 घंटे ऐसे समय समय पे आप पियाते जाइएगा। उस बच्चे को 100% मैं गारंटेड देता हूँ कि आराम हो जाएगा। ये हमारी कोई तरह की पुरखाओं की बनाई हुई व्यवस्था है, दिखाई हुई चीज़ है, पहचान करवाई हुई वनस्पति है। क्योंकि दिनों दिन हमारे लुप्त होते जा रहे हैं। क्योंकि जो पहले जानते थे वो नहीं बता पाए, और कहीं हम जैसे लोगों की संगत न करने की वजह से धीरे धीरे हर चीज़, जड़ी बूटियों का पहचान घट रहा है। इसलिए दोस्तों आप इसको 100% यूज कर सकते हैं, कोई नुकसान नहीं है। और जो कोई भी देगा, देने वाले थोड़ा सा इसको खा करके ही देगा, क्योंकि उसको विश्वास हो। जय जोहार, जय सेवा।